टर्मिनल के अंदर से वायर जल गया है, ये शॉर्ट सर्किट होने से पूरा वायर जल गया अंदर से। इसको निकाल के बाहर, उसके बाद में ये चीज़ लगा दी है, जॉइंट कनेक्टर बोलते हैं इसको। ये बहुत अच्छा काम करता चालू है करा कनेक्टर। नीचे। कनेक्टर लगाने के बाद चालू हो गया है आउटडोर। इसके अंदर कैपेसिटर भी चेंज किया है, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो गया था ना, इसके से चेंज किया। उसको केस का बैक प्रेशर चेक करना पड़ेगा। बैक प्रेशर भी बराबर बता रहा है।